तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्नो अल्फाज। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपके मोबाइल में जो है आवाज़ नहीं आ रहा है, यानी आपके जो है फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, जैसे कोई भी कॉल कर रहा है तो आवाज़ नहीं आ रहा है, या फिर दोस्तों आप जो है अपने मोबाइल में गाना म्यूजिक बजा रहे हैं तो आवाज़ नहीं आ रहा है, फिर यूट्यूब चला रहे हैं तो आवाज़ नहीं आ रहा है। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल में जो है आवाज़ नहीं आ रहा है, स्पीकर जो है आपका नहीं बज रहा है, दोस्तों आप जो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, आप जो कैसे ठीक करेंगे, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम इसकी वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरे दोस्तों भाई कि अभी तो वीडियो को लाइक नहीं कि तो लाइक कर दो, और चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों पहला तरीका कि अगर आप जो है अपने मोबाइल में गाना बजा रहे हैं, म्यूजिक बजा रहे हैं, या फिर यूट्यूब चला रहे हैं तो स्पीकर आवाज़ नहीं कर रहे हैं, मोबाइल में जो है आवाज़ नहीं आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम जो है आपके हेडफोन हो सकता है, आपके मोबाइल में हेडफोन लग गया होगा, आप जो है हेडफोन यूज करते होंगे। तो यहाँ पे आप अपने देख लेंगे, यहाँ पे आपको दिखा दिया जाएगा हेडफोन लगा होगा, तो आप जो है जब भी गाना बजाएंगे तो म्यूजिक नहीं बजेगा। तो यहाँ पे आप देख लेंगे, और हेडफोन में आप जो अपना हेडफोन दूसरा हेडफोन लगा के फिर से आप गाना बजा के एक बार निकालेंगे तो ये हेडफोन यहाँ से हट जाएगा, तो आपका जो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके का अगर आपका प्रॉब्लम है तो इस तरीके से आप जो सॉल्व कर सकते हैं। या फिर दोस्तों यहाँ पे कॉल आ रहा है तो जैसे आवाज़ नहीं आ रहा है मोबाइल से, तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना पड़ेगा। यानी कि दोस्तों अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाएंगे, इस तरीके से आपको जो सेटिंग को ओपन कर लेना है। और यहाँ पे दोस्तों सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पे सामने कुछ नोटिफिकेशन आ जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे की साइड में जाना है, और यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, जो कि यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको ये सेटिंग देख लेना है, ढूंढ लेना है। अगर आपको नहीं मिलता है तो यहाँ पे सर्च का ऑप्शन मिलता है, सर्च भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर ये सेटिंग अगर आपको मिल जाता है तो साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन पे इस तरीके से आपको क्लिक कर देना है, टच कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मीडिया, रिंगटोन और नोटिफिकेशन और अलार्म्स, तो यहाँ पे ये सब अगर ऑफ है इस तरीके से, तो यहाँ पे अगर इस तरीके से जो है पूरा ऑफ है तो आपको जो है इस तरीके से जो है पूरा इसको जो है फुल कर देना है, ठीक है। यानी इस तरीके से ऑफ होगा आप में, तो यहाँ पे इसको इस तरीके से फुल कर देना है। तो चलिए मैं फुल कर देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से दोस्तों आप जो वॉल्यूम को यहाँ पे आपको जो है पूरा फुल कर देना है, मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन और अलार्म्स, इस तरीके से आपको जो है पूरा फुल कर देना है। और फिर भी दोस्तों आपके मोबाइल से जो है आवाज़ नहीं आती है, आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आता है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पे आप अपने मोबाइल को जो है रीस्टार्ट कर देंगे, या फिर दोस्तों यहाँ पे अपने मोबाइल के पहले सेटिंग में चले जाएंगे, फिर से आप जो सेटिंग में चले जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे सामने कुछ नोटिफिकेशन आ जाता है, तो यहाँ पे नीचे की साइड में जाना है, और यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है, टच कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको नीचे की साइड में आना है, और यहाँ पे आपको मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन, इस पर आपको टच कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है रीस्टोर कर देना अपने फ़ोन को, यानी इस तरीके से इरेज ऑल डाटा ऑन फोन, इस पर आपको टच कर देना है। और जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ से आप जो अपने मोबाइल को रीसेट कर देंगे। तो ध्यान रहे दोस्तों, आप अपने मोबाइल का जो भी है यहाँ पे डाटा जो है बैकअप कर लेंगे, यानी दोस्तों आपने मोबाइल का जो भी डाटा है, नंबर या फिर जो भी कुछ है डाटा, आप जो अपना सेव कर लेंगे दूसरे मोबाइल में। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख लेंगे, आप जो रिस्टोर कर लेंगे। हो सकता है कोई आपके सेटिंग में कोई प्रॉब्लम हो तो मोबाइल में, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। या फिर दोस्तों आपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर देंगे, यानी पावर बटन इस तरीके से दबा के रखेंगे, इस तरीके से टैप करके रखेंगे। और यहाँ पे आपको आपने मोबाइल को एक बार यानी स्विच ऑफ करके ऑन ऑफ करेंगे, यानी आपने मोबाइल को बंद करके और फिर से ऑन कर देंगे, रीस्टार्ट कर देंगे, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। अगर फिर भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता, आपके मोबाइल से जो है आवाज़ नहीं आता है, आवाज़ नहीं करता आपका जो है स्पीकर, तो इसके लिए दोस्तों आपको जो है आपने मोबाइल के आपका जो है सर्विस सेंटर में चले जाएंगे, नहीं अपने मोबाइल के सर्विस सेंटर से दिखवा लेंगे, या फिर दोस्तों आसपास का कोई भी नज़दीकी कोई भी मोबाइल बनाता हो स्पीकर, तो वहाँ आप जाके दिखा लेंगे, आपका जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से जो आप जो इस टिप मैंने आपको बताया, अगर आप फॉलो करते हैं, अगर मोबाइल में कोई सेटिंग से कोई गड़बड़ी है तो आप जो है आपके मोबाइल से आवाज़ आने लगेगा। अगर दोस्तों मोबाइल में कोई अंदर गड़बड़ी है, जैसे कि स्पीकर का तार छोड़ दिया है, तो इस तरीके का प्रॉब्लम, तो अपने मोबाइल को जो है मतलब सर्विस सेंटर में दिखवा लेंगे, या फिर दोस्तों आसपास का जो भी दुकान है मोबाइल का वहाँ दिखवा लेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा दोस्तों, इस वीडियो कमेंट बॉक्स में बताएं। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करो, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक दीजिए, थैंक यू सो मच।